सुअर की शादी में जाने के लिए जंगल के सभी जानवर आज ब्यूटी पार्लर आए थे। बतख इसको सलमान खान जैसे दिखाने के लिए बालों में कटोरा कट काट के सपा कर देती है। तो बिल्ली मौसी भी खुरपे जैसे नाखूनों में नेल एक्सटेंशन करवाने आ जाती है। पार्लर वाली नाखून देखकर फिर मशीन निकालकर घिस देती है। 12 सिंघा भी अपने सींगों में धार लगवाकर 13 सिंघा बन जाता है। वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। तो सुअर की चाची क्या किसी से कम थी? शादी में सबसे सुंदर दिखने के लिए लिपस्टिक की जगह पेंट को होंठ पर पोत लेती है। इतनी सुंदर हूँ मैं, क्या करूँ? मगर मच्छ भी शादी में चाट पकड़े खाने के लिए नाले के पानी से अपने दांतों को साफ करके चल देता है। लेकिन जिराफ दुल्हन का छोटा भाई था, इसलिए सबसे सुंदर सूट बूट उसने ही पहना था। है मुझसे कोई स्मार्ट? बताओ। नहीं